हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंशिका और आप देख रहे हैं हेल्थ केयर। हमारे इस प्रोग्राम में आपका बेहद स्वागत है। और आज मैं आपको बताऊंगी आपको होने वाला मामूली सा सर्दी जुकाम एक बीमारी है जो सर्दी के मौसम की वजह से आपको नहीं होता बल्कि कभी भी हो सकता है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कुछ भी, आपको करना होगा हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। सर्दी जुकाम और गले में जलन एक आम बीमारी है। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसे ये समस्या ना आई हो। पूरी दुनिया में इसके ऊपर अनेक खोजबीन की गई, लेकिन अभी तक इसका कोई इलाज या कारण सामने नहीं आया है। साथ ही सर्दी को लेकर जो भी इलाज किए जाते हैं उससे कफ पूरी तरह से बाहर नहीं निकल पाता और फिर यही आगे चलकर अनेक बीमारियों का कारण बनता है। सर्दी जुकाम का इलाज ना ढूंढ पाने की एक वजह ये भी है कि आज तक कोई ये नहीं बता सका कि आखिर सर्दी जुकाम की वजह ये भी है कि आज तक कोई ये नहीं बता सका कि आखिर सर्दी जुकाम की वजह से गले में जलन क्यों होती है और जो कफ शरीर से नाक के रास्ते निकलता है वह क्यों, कैसे और कहाँ बनता है। सांस के जरिए शरीर में नए बैक्टीरिया और प्रदूषण कफ बनकर मौजूद मौसम में हुए बदलाव के कारण नाक बहने और बलगम आने का कारण बनते हैं, जिसे सर्दी कहा जाता है। एलोपैथी चिकित्सा पद्धति के मुताबिक नाक के पीछे जो कोशिकाएं होती हैं उनमें जब संक्रमण हो जाता है तो कुछ कोशिकाएं मर जाती हैं, जो कफ के रूप में परिवर्तित होकर नाक के बाहर की ओर आने लग जाती है।